दम है। तो बताओ इसे कट करने पर केला निकलेगा कि केक? जिसका आंसर केला है वह लाइक करें और जिसका आंसर केक है वह सब्सक्राइब करें। चलो कट करके देखते हैं किसका आंसर सही होता है। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। जिसका आंसर सही था वह लाइक करके कमेंट करें।